ये देखिए, एक मूवी का जॉन विक था, एक ये राइडर का जॉन विक है। इसने अपने स्किल का कितने अच्छे से इस्तेमाल किया है कि कुत्ता बीच में आ जाता है तो उसे बचाने के लिए पिछला चक्का उठा लेता है, ब्रेक मार देता है। इसे टैलेंट कहते हैं, ऐसे राइडिंग कहते हैं। अब तो मुझे भी राइडर से प्यार होने लगा है, और राइडिंग से भी, राइडर से भी। हमेशा राइडर्स गलत नहीं होते हैं। अभी देखिए, ये लोग चला रहे हैं तो पूरा खाली रोड है, ऐसे चलाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसे कहते हैं स्किल का सही इस्तेमाल करना।